हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और अब मोबी टेक में आप सभी लोग का स्वागत दोस्तों। और दोस्तों इस बार बनाने जा रहे हैं इंटेक्स की 32 इंची ब्रांड न्यू दोस्तों एलईडी, जो कि दोस्तों 2 महीने में ही दोस्तों उसकी बैकलाइट खराब हो गई है। और दोस्तों कस्टमर हमारे पास खड़ा हुआ है दोस्तों, 5 स्टार एलईडी है दोस्तों 32 इंची इंटेक्स कंपनी की। सो दोस्तों इसको हम जा रहे हैं रिपेयर करने दोस्तों, बैकलाइट इसकी डालने जा रहे हैं। तो दोस्तों इस एलईडी को जा रहे हैं रिपेयर करने और दोस्तों वीडियो के एंड तक आप बने रहिएगा। दोस्तों ये भाई साहब है जो इस एलईडी को करेंगे रिपेयर और दोस्तों खोलेंगे इस एलईडी को प्रॉपर। तो दोस्तों मशीन गन हमारी होगी तैयार एलईडी को खोलने के लिए। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों प्रॉपर एलईडी खोल चुके हैं मदरबोर्ड का। दोस्तों हम दिखाने वाले मदरबोर्ड में दोस्तों कितनी डीसी बन रही है या दोस्तों कितने वोल्ट आ रहा है दोस्तों करंट। तो दोस्तों ये जो आप तार देख रहे हैं ये दोस्तों है बैकलाइट का तार, जो कि दोस्तों ये देखो हमने पावर लीड लगानी है और चेक करना है यहाँ पर कि कितने वोल्टेज आ रहे हैं बैकलाइट के सप्लाई में। और ये 40 वोल्ट आ रहा है, तो कहने का मतलब ये है। तो दोस्तों हमने फाइनली सारे नट खोल दिया है, तो अब खोलेंगे इसका पैनल, निकालेंगे आगे से पैनल इसका। और पैनल देखो बड़ा ही सेफ्टी से निकालना होता है, जिसके द्वारा कि पैनल में कोई दिक्कत ना आए। कभी कदार लकीर आ जाती है पैनल में, तो वो सब दिक्कत ना आए, इसलिए आराम से लॉक बाय लॉक लगा हुआ है। पैनल को बहुत ही सिंपल तो नहीं कह सकते, बहुत ही आराम से निकालना होगा एकदम सेफ्टी से, जिसके द्वारा पैनल में कोई दिक्कत ना आए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पैनल बहुत ही ध्यान से निकालना है आप लोगों ने। अगर थोड़ा सा भी दोस्तों आप डैमेज का खतरा हो सकता है, थोड़ा सा भी अगर आप दोस्तों भूल चूक करते हैं तो दोस्तों डैमेज का खतरा हो सकता है, डिस्प्ले डैमेज हो सकती है। तो दोस्तों इस चीज़ को आपने बिल्कुल भी ध्यान से करना है दोस्तों, आपने लापरवाही बिल्कुल ही नहीं करनी है। और ख़ास करके पैनल निकालने से पहले दोस्तों तो जगह बना लेनी है पैनल रखना कहाँ है, और रखना भी बहुत ही सेफ्टी तरीके से है। बिल्कुल सही दोस्तों, नहीं तो पैनल टूट भी सकता है, और पैनल सस्ता नहीं आता है, बहुत महंगा है ये पैनल। दोस्तों ये आईपीएस पैनल या दोस्तों कह सकते हैं वीजीए पैनल है, जिसकी दोस्तों कॉस्ट है 8 से 9 हज़ार रुपये। तो दोस्तों इस चीज़ का आप खासा ध्यान रखना है, आपने पैनल को बहुत ही दोस्तों ध्यान से निकालना है, जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं पैनल को कैसे निकाला जा रहा है। तो हमने पैनल निकाल दिया है। तो दोस्तों ये देखो हमने जगह भी बनाई हुई है, और यहाँ रख देंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं हो। ये हमने रख दिया। तो अब चेक करेंगे बैक लाइट। अब दोस्तों ये लेयर्स है, अब इसको लेयर्स को निकालेंगे, उसके बाद दोस्तों बैकलाइट का दोस्तों आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और दोस्तों भाई लोग, आप जो भी भाई लोग आप वीडियो देख रहे हो दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिस करके दोस्तों आने वाले आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो होगी और दोस्तों हेल्पफुल वीडियो आपको मिलती रहेगी। दोस्तों हम जितनी भी दोस्तों कंपनीज़ के एलईडीज़ हैं दोस्तों सारी हम रिपेयर करते हैं, बैकलाइट रिपेयर करते हैं, सप्लाई रिपेयर करते हैं, मदरबोर्ड भी दोस्तों रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों अगर आप मदरबोर्ड चेंज नहीं करना चाहते दोस्तों, मदरबोर्ड को रिपेयर करना चाहते हैं दोस्तों, वो भी रिपेयर हो सकता है। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लें। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने सारे लेयर्स को निकाल दिया है और दोस्तों सुरक्षित हमने साइड में रख दिया है। और दोस्तों आप बैकलाइट देख सकते हैं दोस्तों, 3 फट्टियां लगी हुई हैं बैकलाइट के, 3 लेयर्स लगे हुए हैं, 1, 2 और 3।
तो दोस्तों इस चीज़ को हमने चेक करना है। और दोस्तों ये जो आपको लेयर दिख रही है लास्ट में दोस्तों, इस लेयर को भी दोस्तों निकाल देना है, जिस करके दोस्तों आपको जो दोस्तों आपको स्केल्स होंगी, एलईडी की जो स्केल्स होगी दोस्तों आपको प्रॉपर दिखेंगी। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक आप बने रहिएगा और दोस्तों आपको हर एक पार्ट्स की जानकारी देते रहेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं तीनों स्केल आ चुकी है दोस्तों, जो कि ओरिजिनल है। और दोस्तों इसी ब्रांड के अनुसार ही दोस्तों हमने लेके आया और दोस्तों इसी कनेक्शन करने के बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे इस बैकलाइट की दोस्तों ब्राइटनेस। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक आप बने रहिएगा। तो दोस्तों हमने पट्टी लगा दी है बैकलाइट वाली, तो अब चेक कर लेते हैं चालू करके, पावर लीड लगा के देख लेते हैं कि बैकलाइट वर्क कर रही है कि नहीं। ये देखो आपके सामने मैंने लगा दिया प्लग और ये रहा इंडिकेटर और हो गया स्टैंड बाई। और ये देखो आपके सामने ही है। अब इस पर रखेंगे पैनल हम, ये यहाँ पैनल पड़ा हुआ है, इसको उठा के रखेंगे इस पर, फिर प्रॉपर पता चलेगा कि फोकस कहाँ मिस कर रही है या नहीं कर रही है। ये लग रहा है अपना प्लास्टिक वाला जो कि फ्रेम है, जो कि दोस्तों फ्रंट पे होता है, सबसे ऊपर होता है, जो कि दोस्तों डिज़ाइन के तौर पे देखा जाता है, वो है दोस्तों पैनल के ऊपर दोस्तों ये डिज़ाइन वाला फ्रेम। ये दोस्तों बड़ी ध्यान से बैठाना होता है ताकि दोस्तों पैनल टूटे ना, बड़े बारीकी से दोस्तों, बड़ी बारीकी और ध्यान से दोस्तों देखा जाता है। ये दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे मिस्त्री कैसे फिट कर रहे हैं। तो दोस्तों पैनल फिट होकर पूरी तैयार है, पूरी तरीके से एलईडी तैयार है दोस्तों। आप देख सकते हो दोस्तों वही सेम एलईडी, और दोस्तों अब लग नहीं रही कि दोस्तों वही एलईडी है, लेकिन दोस्तों वही एलईडी है। और दोस्तों इसको पूरा रिपेयर कर चुके हैं और दोस्तों आपको चला कर आपको दिखाने वाले हैं इंटेक्स मॉडल, जो कि दोस्तों 32 इंची है। ये पैनल के साथ में दोस्तों काफ़ी अल्टीमेट है। ये देखिए दोस्तों पैनल की जो ब्राइटनेस है बिल्कुल ओरिजिनल है, कोई भी दोस्तों इसमें ब्राइटनेस आपको कम देखने को नहीं मिलेगा, फुल ओरिजिनल ब्राइटनेस है दोस्तों। तो दोस्तों हम आपको इस पे डिश चला के दिखाएंगे, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं एलईडी पूरी बन के तैयार है। और दोस्तों ब्राइटनेस जो है, क्वालिटी जो दोस्तों दी गई है इसमें ओरिजिनल दी गई है दोस्तों बैकलाइट की, आप देख सकते हैं दोस्तों।